اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کرنے واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر وکلا کی کہانی شامل ہے۔ وکلا جنہوں نے پی آئی سی کے اوپر حملہ کیا تھا، ان میں سے بہت سے وکیل گرفتار کر لیے گئے ہیں، اور اب اطلاعات کچھ ایسی آ رہی ہیں کہ ان وکلا میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اشتہاری سے پہلے سے ریکارڈ یافتہ تھے۔ جبکہ آج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے بھی اس کیس کی سماعت کی ہے اور پولیس کے حوالے سے کافی آبزرویشنز دی ہیں۔ وہ کیا آبزرویشنز ہیں آپ کو بتائیں گے۔ پھر آشیانہ کی سابق سپرنٹنڈنٹ افشاں لطیف نے بھی آج لاہور ہائی کورٹ کے ساتھ رجوع کر لیا ہے۔ انہوں نے اپنی درخواست کے اندر کیا مطالبہ کیا ہے، درخواست کے اوپر کیا ابتدائی ڈیسیژن لیا گیا ہے۔ پھر چونیا کے اندر بچوں سے زیادتی کے ملزمان کو سزائے موت سنا دی گئی ہے۔ پولیو ٹیموں کے اوپر حملے کیے گئے ہیں، جبکہ اے جی آفس کے اندر ریکارڈ کے اندر بڑے گھپلے جو ہے بے نقاب ہوئے ہیں۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ آج ہمارے ساتھ خواجہ محسن شامل ہیں پروگرام کے اندر، ماہر قانون ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کریں گے۔ جبکہ سینئر صحافی اور اسلامی نظریاتی کونسل کے رکن علامہ شفیق پسوری بھی آج پروگرام کے اندر شامل ہیں، یہ بھی اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ آغاز کریں گے لاہور ہائی کورٹ لاہور کی خبر سے۔ آج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے سماعت کی ہے ان وکلا کی ریٹ پٹیشنز کی، جس کے اندر انہوں نے یہ استدعا کی ہے کہ وکیلوں کے خلاف درج کیے جانے والے مقدمات خارج کیے جائیں۔ کافی سخت آبزرویشنز ابھی تک سامنے آئی ہیں۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر نعیم اختر موجود ہیں، تفصیلات ان سے جان لیتے ہیں۔ جی نعیم اختر۔ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ میں پی آئی سی حملہ گرفتار وکلا کے خلاف مقدمات خارجی کرنے کی درخواستوں پر سماعت ہوئی، جس میں سماعت کے دوران سی سی پی او لاہور، ہوم سیکرٹری پنجاب، آئی جی پنجاب، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس مظاہر علی نے وکلا کو گرفتار کرنے، غیر قانونی طور پر گرفتار کرنے سے پولیس کو روک دیا ہے، جبکہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی نے کہا کہ 10 لاکھ روپے کی وکلا صاحبان نے اتنا آسان کر دیا ہے کہ وہاں پر حملہ کر دیا، اور انتظامیہ ان کو گرفتار کرنے کے بجائے آنسو گیس چھوڑتی رہی۔ یہاں پولیس والوں کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا۔ ہم ترکیب ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے اس موقع پر کہا کہ ان کو یو کے بھیج دے تو وہاں پر یہ مکمل قانون کی پاسداری کریں گے۔ عدالت نے کہا کہ کالے کوڈ کا تقدس استعمال کیا جا رہا ہے، کالے کوڈ کو گالی بنا کر کیا جا رہا ہے۔ عدالت نے ہوم سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو 20 منٹ تک اپنے چیمبر میں بلا لیا ہے۔ عدالت نے آئی جی پنجاب، ہوم سیکرٹری پنجاب کو بھی چیمبر میں بلا لیا ہے، جس کے بعد ڈاکٹروں کو عدالت میں چیمبر میں بلا کر ان کا بیان قلم بند کیے جائیں گے۔ جی بہت بہت شکریہ آپ کا نعیم اختر۔ خواجہ محسن صاحب، جو واقعہ ہوا انتہائی شرمندگی کا باعث ہے پوری سوسائٹی کے لیے، نہ صرف کالے کوٹ والوں کے لیے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر وہ ذی شعور جو درد دل رکھتا ہے اس کے لیے یہ بڑا تکلیف دہ معاملہ تھا کہ ایک ہسپتال کے اوپر یوں لشکر کشی کر دی گئی وکلا کی جانب سے۔ لیکن اب یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید کوئی پیچ اپ کی جانب چیزیں جا رہی ہیں، کچھ عدالت کا موڈ یوں محسوس ہوتا ہے کہ فیصلہ تو ڈیفینیٹلی عدالت نہیں کرنا، جو محسوس کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ عدالت کا موڈ شاید یہ ہے کہ وکیلوں اور ڈاکٹرز کے درمیان کوئی پیچ اپ ہو جائے۔ کیا اس ساری صورتحال کے اندر پیچ اپ کی گنجائش موجود ہوتی ہے؟ قانون کی حرکت کے اندر اگر آتا ہے تو کیا یہ وائلنس اگینسٹ دی سٹیٹ نہیں ہے؟ رائے صاحب دیکھیں، اس کی بیک گراؤنڈ میں سب سے پہلے جانا پڑے گا۔ آپ یہ آج کی جو ہے نا، جسے آپ کہتے ہیں ڈیولپمنٹ ہے آج کے دن کی، کہ کورٹ نے اس پہ ایکشن لیا اور جو ایک ہائپ کریٹ کر دی گئی تھی اس واقعے کی، دیکھیں اس واقعے کو کوئی بھی شہری یا کوئی بھی دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو اس کی جسٹیفیکیشن دے گا۔ ایز اے آفیسر آف دا کورٹ میں یہاں پہ اس واقعے کی جسٹیفیکیشن نہیں دے سکتا جو پی آئی سی پہ کیا گیا، مگر آپ اگر اس کی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر چینلز پہ کافی دن سے یہ ٹاپک بڑا ہاٹ ٹاپک کے طور پہ چل رہا ہے، مگر آپ اگر اس کی بیک گراؤنڈ میں، جب تک بار بار ہمیں بیک گراؤنڈ میں کیوں جانا پڑتا ہے رائے صاحب، کسی بھی آفینس کا پہلے موٹیو ہوتا ہے، آپ نے اس موٹیو کو دیکھنا ہے۔ میں اس کو شارٹ کرتا ہوں کیونکہ اس پہ کافی بات ہو چکی ہے، مگر آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ کل ایک بڑے ہائی پروفائل کیس میں
ایک ادارے کے سربراہ کو، سابقہ سربراہ کو جس وقت سزا دی گئی وہ قانون کے مطابق ہے، اس کی اپیل کا رائٹ موجود ہے، مگر آپ دیکھیں کہ ایک ادارہ اس کے پیچھے آ گیا اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کہ ان کو پورا موقع نہیں دیا گیا۔ یہ تو خیر صاحب ایک ایسی بات ہے کہ جس کے اوپر قانون اور عدالتیں میرا خیال ہے کہ دیکھیں گی کہ کس ادارے کے ترجمان نے کیا بات کی، اور وہ توہین عدالت کے زمرے میں تو نہیں آتی، یہ تو عدالتوں کا کام ہے۔ لیکن خیر صاحب آپ لوگوں سے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ آپ لوگ قانون کے پاس جا رہے ہیں، اگر کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے ایک مرتبہ، دو دفعہ، حتیٰ کہ 10 دفعہ بھی آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، تو آپ کا کام تو قانون کی بالادستی ہے، آپ کو عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹانے چاہیے، آپ کو قانون کی کتابوں سے حوالے ڈھونڈنے چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ وہاں پر اشتہاری لوگوں کو لے کر جاتے رہے ہیں۔ آپ کو جو یہ اشتہاری لوگوں کی بات کی ہے، عمران شمسی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن کے اوپر موجود ہیں، ہمارے رپورٹر ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کی صفوں کے اندر کس قسم کے لوگ موجود ہیں۔ جی عمران شمسی، کیا آپ ڈیٹس ہیں؟ سنا ہے کچھ اشتہاری بھی وکلا کی صفوں کے اندر شامل ہیں۔ جی بالکل رائے صاحب، جو اس وقت آپ کو بتائیں گے جو وکلا کے ساتھ جو آئی جی پنجاب کی جانب سے جو کورٹ میں پیش کیا گیا کہ آئی جی پنجاب کا یہ کہنا ہے کہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج کے سامنے اور ان کے پولی گرافک ٹیسٹ بھی کروائے گئے تھے، ان وکلا کے اوپر جو مکمل کاروائی کی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو آج عدالت نے یہ بھی احکامات جاری کیے گئے تھے کہ جو وکیل جو وکلا برادری میں سے جو بھی اگر کوئی کسی گناہ گار ہے کوئی، اس میں اس کو مکمل طور پہ جو ہے کاروائی کی جائے، جو اگر گناہ گار نہیں ہے ان کو جو ہے چھوڑنے کے احکامات بھی جو ہے جاری کیے گئے ہیں، اور آئی جی پنجاب کی جانب سے مکمل جامعہ جو ہے رپورٹ پیش کر دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آئی جی پنجاب کا یہ کہنا ہے کہ جو بھی وکلا جو بھی وکیل جو اس کے اندر جو دہشت گردی کرتا ہوا جو ہوائی فائرنگ کرتا ہوا جس طرح کے واقعات ہے جو سرکاری املاک کو نقصان پہنچاتا ہوا جو وکیل ہے اس کی فوٹیج کے مطابق اس کے اوپر مکمل طور پر کاروائی بھی کی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ کئی وکلا جو برادری میں سے کئی جو وکیل ہیں وہ دبئی بھی جا چکے ہیں اور ان کو مکمل طور پہ جو ہے جہاں سے فرار بھی ہو چکے ہیں، اور کئی وکلا جو ہے ان میں سے آئی جی پنجاب کی جانب سے تمام جو ڈیٹا منگوایا گیا تھا ڈیٹے میں سے کئی وکلا برادری کے جو بھائی ہیں وہ اشتہاری مجرم بھی بیچ میں ہیں جن کے اوپر متعدد کیس بھی بنے ہوئے ہیں، تو اس کے اوپر جو آئی جی پنجاب نے سی آئی اے کی ٹیم کو مکمل ہدایت جاری کی ہے کہ وہ اپنے جو تمام تر چیزیں اکٹھی کر کے ان کی جو گرفتاریوں کے لیے ان کے گھروں میں چھاپے بھی مارے، ان کو جلد سے جلد گرفتار بھی کریں۔ جی عمران شمسی، وہ حسان نیازی وزیراعظم کے بھانجے تھے، ان کی گرفتاری کا کیا بنا؟ ہم نے تو یہ روایت دیکھی ہے، قانون تو اس کی اجازت نہیں دیکھا، لیکن جو روایت ہے وہ یہ ہے کہ اگر ملزم نہیں پکڑا جاتا تو اس کے اہل خانہ میں سے کسی کو اٹھا لیا جائے، وزیراعظم کے بھانجے کی گرفتاری ممکن ہو سکی ہے؟ رائے صاحب یہ عام آدمی کے لیے یہ قانون ہے، یہ وزیر اعظم کے بھانجے کے لیے یہ قانون میرے خیال سے نہیں بنایا گیا کہ جب عام آدمی یا کوئی چھوٹا چور یا ڈکیت جب ڈکیتی کر کے فرار ہو جاتا تو اس کے باپ کو یا اس کے بھائی کو یا اس کے کسی کزن کو اٹھا لیا جاتا ہے، مگر یہ وزیر اعظم کا بھانجا ہے اور جو ابھی تک اپنے گھر میں رہا ہی نہیں، پتہ نہیں وہ اس کو زمین کھا گئی، آسمان جو ہے آسمان نکل گیا، یہ نہیں پتا چل رہا ابھی تک، کیونکہ وزیر اعظم کا جو بھانجا اس وقت عام جو ہے مختلف لاہور کے کئی ایریاز میں جو ہے بیٹھا اپنے دوستوں کے ساتھ پایا گیا۔ بہت بہت شکریہ عمران شمسی آپ کا۔ کچھ تصاویر آپ بھی سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہیں جس کے اندر وزیر اعظم کا بھانجا وزیر اعظم کے صاحبزادگان کے ساتھ بیٹھا ہوا نظر آ رہا ہے، معلوم نہیں وہ تصاویر پرانی ہیں یا اس کے اندر فوٹو شاپ کا کوئی ایلیمنٹ ہے، اینی ویز یہ وہ ریومرز ہیں، وہ تصاویر ہیں جو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر ہیں، اور کچھ صاحب ذوق لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر پورا پاکستان پولیس نے چھان مارا ہے تو ایک چکر بنی گالا کا بھی لگا لیا جائے، شاید حسان نیازی وہاں سے برآمد ہو جائے۔ چلتے ہیں خواجہ محسن کی طرف، خواجہ صاحب کیسے جسٹیفائی کریں گے آپ اس ساری صورتحال کو؟ قانون دان جس کا کام یہ ہے، جس کا پیشہ یہ ہے، جس کا حلف یہ ہے کہ وہ قانون کے علاوہ کوئی جو ہے ریمیڈی اویل نہیں کرے گا، وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے گا، آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی، ایگری کرتا ہوں، میں اس حوالے سے کئی پروگرام بھی کر چکا ہوں کہ ڈاکٹرز نے آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی کی تھی ابتدا کے اندر، لیکن آپ کا اس طرح ہسپتال کے باہر جانا، شور کرنا، شرابہ کرنا اور پھر ہسپتال کے اندر لشکر کشی کرنا، جسٹیفائی کیسے کریں گے آپ؟ رائے صاحب دیکھیے، اگر آپ مجھے 2 منٹ دیں نا تو میں آپ کو اس کو بریفلی اپنا کیس آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ دیکھیں وکلا اس سے پہلے آئی جی آفس بھی گئے، وکلا اس سے پہلے سیکرٹریٹ بھی گئے، نہ وہاں پہ کوئی گملہ ٹوٹا نہ وہاں پہ کوئی لڑائی ہوئی، کیونکہ آپ دیکھیں کہ پرووک نہیں کیا گیا، یہ ایک پلاننگ تھی، اس کے پیچھے دیکھنا پڑے گا اس کی، میرا ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا، ایز اے آفیسر آف دا کورٹ، میں چاہتا ہوں کہ اس پہ جوڈیشل کمیشن قائم کیا جائے اور اس میں دونوں طرف سے جو قصوروار ہے اس کو سزا دی جائے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں۔ آپ دیکھیں کہ جب وکلا پی آئی سی چلے گئے، میں رائے صاحب آپ کو کلپس دے دیتا ہوں، اس میں ایمبولینس کا آنا،
अंदर से व्हीलचेयरों का निकलना, हर चीज देखी जा सकती है। मगर एक ऐसी प्लानिंग के तहत एक जत्था उधर से आता है डॉक्टर्स का, जो नारेबाजी करता है, वुकला उसके पीछे भागते हैं, फिर अंदर जाते हैं, फिर वुकला को बाहर निकाल लिया जाता है, उसके बाद फिर वुकला बाहर गेट के बाहर आके खड़े हो जाते हैं। और फिर आप देख सकते हैं कि आपके मीडिया ने भी दिखाया, मीडिया की वैंस पे भी ऊपर से ईंटें मारी गई। इसकी देखिए, डॉक्टर्स भी पाकिस्तान के उतने ही मुअज्ज़ज़ प्रोफेशन है जितने लॉयर्स हैं, मगर आप देखिए डॉक्टर्स जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के एम्प्लॉयज भी हैं। आप डॉक्टर इरफान जो है, जो इसकी बोन ऑफ कंटेंशन है सारी इस सारी जंग की, आप देखिए उसका एक क्लिप आता है, मैंने एक चैनल पे देखा कि इस वाक्य से पहले वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के बारे में नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है, ही इज द सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, वो प्राइम मिनिस्टर के बारे में उसको कोई नहीं उसके पीछे जा रहा, ना उसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। उससे उसके बाद भी आप देखें कि ये सारा कुछ हो जाने के बाद, जब ये सब कुछ हो गया, आज तक उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। आप देखिए अगर इस मुल्क में एक शख्स जो है आए के ऊपर आप पाबंदी कैसे लगा सकते हैं खान साहब? राय साहब ये इजहार देखिए, आप एक सहाफ़ी हैं और सीनियर सहाफ़ी हैं, आप मुझे बताएं किसी डिपार्टमेंट को प्रवोक करना, उसके बारे में जुमला कसना और उनको कहना कि आपकी सुनवाई कहीं नहीं हो रही, ये इजारे ख्याल में नहीं आता राय साहब। और उसकी उस स्पीच ने जिसने मुल्क में इतना नुकसान कर दिया, और मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि चलें वकला वहाँ तक गए थे, जो कि किसी तौर भी जस्टिफिकेशन नहीं दे सकती, क्योंकि वो एक हॉस्पिटल था, वो एक बड़ी सेंसिटिव प्लेस थी, मगर आप देखें कि कितनी देर बाद वो अंदर गए। अगर आप दो इसकी इंक्वायरी क्यों, अब देखिए हाई कोर्ट ने इस पे एक्शन लिया, मैं उम्मीद करता हूं क्योंकि बड़े रीजनेबल एक बड़े पुराने जज हैं और बड़ा उनका एक बड़ा विजन है क्रिमिनल लॉ के ऊपर। देखना पड़ेगा कि देखिए राय साहब दोनों एंगल्स को देखना पड़ेगा। मैं कहता हूं कि कसूरवार जिसने नुकसान किया जो फुटेज में है, और ये अगर आज इश्तियारी की बात कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब या जो पुलिस है वो सोई हुई थी, पंजाब बार काउंसिल को उनकी एप्लीकेशंस दें, उनका डाटा दें, पंजाब बार काउंसिल उनके खिलाफ कार्रवाई करेगा। जिस तरह वकीलों को पेश किया गया है, क्या वो कानून के मुताबिक है? तरीकाकार चेहरों के ऊपर नकाब चढ़ा के, जैसे फांसी घाट के ऊपर लेके जाया जा रहा है वकला को, ये सब कुछ क्या था? ये हुकूमत पंजाब के अवाम पर हो रहा है, पंजाब पुलिस खुद कर रही है, या फिर लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए आप लोगों के साथ ये रवैया रवा रखा गया? और इतलात ये भी हैं कि शदीद सर्दी के अंदर आप लोगों के वकीलों के ऊपर पानी फेंक कर उन्हें चंद कपड़ों के अंदर, शायद एक आध ही जो जिसे आप अपनी सतर संभाल सकें, उसके साथ पंखे खोल के तशद्दुद किया गया आप लोगों को, इज इट राइट? राय साहब ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है। ये तो ऐसे है कि कोई पुराना, जिसे कहते हैं कोई पुराना गुस्सा था जिसको निकालने के लिए ये सारी प्लानिंग की गई। आप देखें कि आप एक यूनिफॉर्म है, वो यूनिफॉर्म जजेस का भी है, आपने उस यूनिफॉर्म में बगैर जूतों के नकाब डाल के पेश करके क्या मैसेज देना चाहिए? पहले आपने पब्लिक सेंटीमेंट्स को एक स्टोरी दिखा के, क्योंकि देखिए वो जो मीडिया के पास फुटेज आई है वो पुलिस ने दी है, क्योंकि पीआईसी का कंट्रोल पुलिस के पास आ गया था, उनका जो सीसीटीवी का कंट्रोल था वो पुलिस के पास है। क्या पुलिस के पास वो फुटेजेस नहीं है जिसमें वकला हाथों की चेन बना के किसी को अंदर नहीं जाने दे रहे? मुझे बड़ा अफसोस होता है कि पुलिस के पास वो सारी फुटेज मौजूद है, पुलिस ने सिर्फ एक सेंटीमेंट्स को हिट करने के लिए। खास साहब जहां तक वकीलों का मामला है, सहाफियों ने अपनी जिम्मेदारी पूरी की है और ये दिखाया है कि किस तरह वकला के साथ वहां पर रवैया रखा गया और किस तरह उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया गया। हमारे साथ सीनियर सहाफी शफीक पसूरी साहब भी मौजूद है। शफीक पसूरी साहब, एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ये भी चल रही है कि शायद वकील आने वाले दिनों के अंदर किसी बड़ी मूवमेंट की जानिब जा रहे थे, हुकूमत के खिलाफ कोई महाजराई की जो है वो कोशिश की जा रही थी। आप नहीं समझते कि पब्लिक सेंटीमेंट्स को वकला के खिलाफ करने के लिए ये कोई साजिश है? इसके अंदर कौन कौन शामिल है ये तो खैर तहकीकात के बाद ही पता लगेगा। आपने बिल्कुल वजा फरमाया राय साहब, बहसीत कौम ये जो वाकया हुआ है उस पर हमारे सारे शर्म से झुके हैं। दोनों के दोनों तबकात वो हैं जो इंतहाई पढ़े लिखे हैं, और दोनों के दोनों वो तबकात हैं जिनकी तरफ पूरी कौम की नज़र होती है एहतराम और इकराम के हवाले से। लेकिन इस वाक़े ने यह बता दिया है कि इन पढ़े लिखे लोगों का भी तालीम ने कुछ नहीं बिगाड़ा, ये वो काम कर रहे हैं जो गली और मोहल्ले के बदमाश भी नहीं करते, बहुत ज़्यादा हुआ। लेकिन इस सिलसिले में मैं ये समझता हूँ कि सहाफ़ियों ने, अगरचे सहाफ़ियों पर भी तशद्दुद हुआ, सहाफ़ियों पर भी पथराव हुआ, सहाफ़ियों को भी लपेट में लिया गया, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कोशिश की है कि दोनों तरफ के जो असल चेहरे हैं उनको दिखाया जाए। एक तरफ अगर वकला जा रहे हैं और वो फौजकशी कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ जो उन पर पथराव किया गया, जिस तरीके से लठ बरदार निकले हैं अस्पताल के अंदर से, वो भी दिखाया। और यह मैं एक अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अफराद की लड़ाई को तबकात की लड़ाई बना दिया गया है।
और ये जो कुछ हुआ है मसलन सिर्फ कौन कर रहा है राणा साहब जी, ये कौन कर रहा है? तबकात की लड़ाई किसने बना दिया? क्या इसके अंदर मीडिया कसूरवार है, हुकूमत है, बस मंजर में कोई हाथ है या नहीं है? बिल्कुल सही फरमाया कि इस पे एक इंक्वायरी कमीशन जो है मुकर्रर होना चाहिए, जो इस चीज़ का एहसास करे कि ये हो क्या रहा है। अब देखिए कि वो एक शेर है ना कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा यकदम नहीं होता, तो लाजिमन इसके पीछे कुछ वक्त लगा है जो कुछ हुआ है। अब इसमें सिर्फ डॉक्टर और वकला तबकात दो नहीं रहे, इसके अंदर पुलिस भी बहसियत तबका एक शामिल हो गया, इसके अंदर कोई और तबकात भी मौजूद हैं। अब कल का जो वाकया हुआ है, पिछले अपना फैसला जो हुआ है कल का, एक इंतहाई अहम फैसला हुआ है पाकिस्तान की तारीख का, और बिल्कुल आईन और कानून के मुताबिक किया गया, लेकिन उसको भी जिस तरह तबकात और इदारों की लड़ाई बनाया गया, उसके पेशे नज़र ये कहा जा सकता है कि वकला जो तहरीक चलाना चाह रहे थे या वकला के और अदलिया के ऊपर जो सवालात खड़े किए जाने थे, और जारी बात है कि अगर अदलिया के ऊपर सवालात खड़े किए जाते तो उसके लिए अगर कोई दीवार बनकर खड़ा होता तो वकला थे। चुनाचे वकला को पूरी कौम की नज़रों में, पूरी दुनिया की नज़रों में बिल्कुल ऐसे गंदा किया गया। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कुरान पाक ने एक असूल दिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाया कि वला यजरमन्नकुम शनानु कौमिन अला अल्ला तादिलु, किसी कौम की दुश्मनी की वजह से इंसाफ को हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। देखना ये चाहिए कि इसके अंदर जिम्मेदारान कौन कौन से हैं। चंद अफराद होते हैं, हर तबके के अंदर अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं। जो इंतहाई नेक तबका समझा जाता है उसके अंदर भी जिनाय पेशा और क्रिमिनल जेन के लोग होते हैं, इसी तरह जो बदमाश है उनके अंदर भी आपको अच्छे लोग। आपने एक तवील अरसा जो है वो जर्नलिज्म किया है, दहाइयों से आप ये काम कर रहे हैं, आपने रिपोर्टिंग भी की, आपने इंटरव्यूज भी किए, आप कई मरतबा पीआईसी भी गए हैं, पीआईसी की छत के ऊपर इतनी बड़ी तादाद में पत्थर कहां से आ गए? ये बात मुझे समझ नहीं आई। देखिए इसमें सबसे बड़ी कोताही जो है वो इंतजामिया की है। एक दिन पहले जो हमारी इतलात है उसके मुताबिक एक दिन पहले वकाला ने यह तय किया था कि कल हमने एहतजाज के लिए ये लाहे अमल इख्तियार करना है, और इतला करने वालों ने डॉक्टरों को भी इतला कर दी, उन्होंने पत्थर वगैरह इकट्ठे किए। और यह मैं एक और गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि देखिए बड़े क्लिप आए हैं, सोशल मीडिया पर आए हैं, मीडिया ने तो दिखाए नहीं, शायद उनकी कोई मजबूरी हो, लेकिन वो जो सीसीटीवी कैमरे की अपना फोटेज हैं जो अंदर की हैं, ये जो कहा जाता है जी कि वकला अंदर गए और उन्होंने जाके लोगों के अपना ड्रिपें उतार दी, लोगों के गैस मास्क, तो अंदर के जो कैमरे हैं वो तो दिखा सकते हैं कि कौन लोग हैं जिन्होंने उतारे हैं, वो अंदर की फोटोज किधर गई हैं? ये तो खैर डॉक्टर्स की जानिब से क्लेम है जिसकी कोई सदाकत मौजूद नहीं, नहीं है। अंदर और के फोटो मैं ये समझता हूँ कि किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला शख्स अगर वो थोड़ा सा इंसान है, उसके अंदर इंसानियत का माइनस में भी कोई दर्जा मौजूद है, तो वो ऐसी हरकत नहीं कर सकता। ये बात मेरा दिल मानने को तैयार को परखने के लिए जरूरत है, वो जो अंदर कैमरे लगे हुए हैं वो फोटो किधर गई हैं, वो क्यों नहीं दिखाई जाती? और यह बिल्कुल अपना जो है ना बरहक क्या है ये मुतालबा कि अगर वकला जो हैं इतने बड़े मुजरम हैं कि उनके चेहरों पे नकाब डाल के उनको पेश कर रहे हैं, तो कम अज कम वो एक तकरीर जिसकी वजह से इतनी आग लगी है। अब जानते हैं फौजदारी जो है ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत जो इश्तियाल दिलाता है उसके ऊपर भी कुछ दफात होती है, कि दोनों तरफ से करना चाहिए ताकि ये जो एहसास पैदा हो रहा है खसूसन वकला की पूरे पाकिस्तान की बरादरी के अंदर कि जी यक तरफा कार्रवाई की जा रही है और दबाया जा रहा है, और ये भी कि एक तहरीक चलने वाली थी अदलिया के हिफाजत के लिए तो उसको दबाने के लिए, ये सारे खदशात को दूर किया जा सकता है अगर गैर जानबदाराना अंदाज से तहकीकात की जाए। ख्वाजा मोहसिन साहब, अगर हम ये बात करते हैं कि वकला ने लश्कर कशी की है पीआईसी के ऊपर, तो पीआईसी के अंदर मोर्चा बंद भी तो हमें डॉक्टर नजर आए, आप क्या समझते हैं कि ये पत्थर कहां से आ गए, ये लाठियां बैट कहां से आ गए? क्या डॉक्टर्स इन बैटों के साथ, इन पत्थरों के साथ मरीजों का इलाज करते हैं? उनके पास स्टेथोस्कोप होना चाहिए, उनके हाथों के अंदर लाठियां और बल्ले नजर आए हमें? डॉक्टर साहब ये देखें ना, मैंने बात यहाँ से स्टार्ट की थी और मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आप इस वक्त दोनों साइड्स की बात कर रहे हैं। देखिए 5 से 6 किलोमीटर का फासला तय किया गया, इंतज़ामिया ने वकला को नहीं रोका, वकला वहाँ जाके जब अंदर नहीं जा रहे थे तो अंदर एक ऑलरेडी जिसे कहते हैं ना दूसरी साइड अपना पूरा प्लान कर चुकी थी, उस दूसरी साइड ने प्रवोक किया, ऊपर से हमला किया, जिसके बाद ये सारी लड़ाई की गई। आप देखें कि वकला की तजलील की गई, उनको नकाब पहना के उनके ऊपर अपना गुस्सा निकाला गया,
اس یونیفارم کی تذلیل کی گئی جس ساتھ ویسے پولیس والوں نے ہے بھی بہت زیادہ، کیونکہ پولیس والے جب کچہریوں کے اندر جاتے ہیں کوئی ان کا کسی وکیل کے ساتھ پرسنل ایشو ہو تو بری آپ بھی بہت کرتے ہیں، ایسا وہ انڈیویجول ایکٹ ہو سکتا ہے، آپ نے تذلیل پورے ادارے کی کرنے کی کوشش کی، آپ نے پروفیشنل لائرز کو خدا را مجھے مت رگے دیے جن لوگوں نے کی ہے ان کا نام نہیں، ایسا میں پولیس کی بات کر رہا ہوں، دیکھیں نا اب آپ دیکھیں آپ نے ان لائرز کو بھی گرفتار کر لیا، میرے پاس ایگزامپل ہے، میں نے ایک شخص کی گرفتاری دیکھی ہے، بیچارہ وہ کسی کام میں بھی نہیں ہے، پھر آپ نے گھروں میں سے لائرز کو اٹھا لیا، آپ نے یہاں تک کہ جس تھانے کے ساتھ کوئی لائر رہتا تھا اس کی گرفتاری ڈال دی جس کا پی آئی سی کے ساتھ دور دور تک واقعہ نہیں تھا، آپ نے پلاننگ کے ساتھ ایک ادارے کی تذلیل کی، اور آپ کے پاس اس کی جسٹیفیکیشن کوئی نہیں کہ اندر اینٹیں بیٹھ ڈاکٹر مسلح کیوں تھے، ڈاکٹرز کی پلاننگ تھی، آپ نے اس شخص کو، اگر میں ڈاکٹر رائے صاحب آپ کو ایک بات بتاؤں، ایز اے آفیسر آف دا کورٹ میں کہتا ہوں جی وکلا نے زیادتی کی، اس میں سے 10 لوگ ایسے تھے جنہوں نے زیادتی کی، مگر اگر ایک رات پہلے جو اسپیچ، جیسے سینئر صحافی میرے ساتھ بیٹھے پسروڑی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ایک رات پہلے سوشل میڈیا پہ ایک طوفان تھا جس میں وکلا کو پرووک کیا جا رہا تھا، اس اسپیچ کے بعد انتظامیہ سوئی ہوئی تھی، انتظامیہ کو نہیں پتا تھا کہ پی آئی سی میں واقعہ ہو سکتا ہے، اور انتظامیہ نے اس ڈاکٹر کو، اگر رائے صاحب میری بات پوری کرنا جاگ رہی تھی، رائے صاحب بالکل، اگر اس ڈاکٹر کو گرفتار کر کے ایک رات پہلے یا صبح ہی لائرز کو کہا جاتا کہ دیکھیں جی اسپیچ پہ اس کو اریسٹ کر لیا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ اتنا بڑا واقعہ ہوتا اور پورا جو پبلک سینٹیمنٹس تھا اس کو لائرز کے خلاف یوز کیا جاتا، لائرز کی تحریک دیکھ لے، اس تحریک میں پبلک سینٹیمنٹس لائرز کے ساتھ تھی، آج لائرز کو وہاں پہ لا کے کھڑا کیا گیا کہ پبلک سینٹیمنٹس ہی لائرز کے اگینسٹ ہو گئی ہے، بالکل یہ پلاننگ ہے، کنسپریسی تھیوری کو یہاں پر سپورٹ ملتی ہے۔ اور پسروڑی صاحب کچھ آج احسن بھون پیش ہوئے تھے وکلا کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ کے اندر، ان کا کہنا یہ تھا کہ کچھ وکیلوں کو ریس کورس پارک کے اندر سے اٹھا لیا گیا، وہ اپنے کورٹ ٹائم کے اندر پارک میں کیا کر رہے تھے وکیل اتنے زیادہ، کیا اس بات کو جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے کہ وہ پارک کے اندر ویسے ہی بیٹھے تھے، کیونکہ پی آئی سی پارک کے بالکل سامنے ہے، اور جب آپ ہنگامہ آرائی کے بعد نکلتے ہیں پارک کے اندر جا کر آپ نے یہ شو کرنے کی کوشش کی کہ ہمارا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو پولیس تو وہاں گئی اور اس نے گرفتار کر لیا، جبکہ دوسری جانب کچھ ایسے شواہد بھی موجود ہیں کہ کچھ وکلا مختلف عدالتوں کے اندر پیش ہوتے رہے سارا دن، شام 5 بجے لاہور آتے ہیں، لاہور آ کر کسی ہوٹل کے اندر وہ کمرہ لیتے ہیں کیونکہ وہ کسی دوسرے شہر سے تعلق رکھتے ہیں، چیک ان کرتے ہیں اور رات کو انہیں ہوٹل سے اٹھا لیا جاتا ہے، یہ سب ہو کیا رہا ہے، کون کر رہا ہے اور کیا موٹیوز ہیں؟ رائے صاحب بالکل آپ نے بجا فرمایا، ہوا یہی ہے کہ جو جو وکیل ہاتھ میں آیا ہے اس کے ساتھ بہت برا کیا گیا، بلکہ ایسے فوٹو جی بھی آ چکے ہیں میڈیا کے اوپر، بالخصوص سوشل میڈیا کے اوپر، کہ ایک وزیر صوبائی جو ہیں جن کے اپنا بال کھینچے گئے تھے، ان کی نگرانی کے اندر گاڑیوں میں سے نکال کے وقت، یعنی جس نے کالا کوٹ پہنا ہوا ہے اس کے اوپر، اور یہ حقیقت یہ ہے، میں جس طرح پہلے عرض کر چکا ہوں کہ طبقات کی لڑائی بنا دیا گیا، یہ انتہائی افسوسناک اور انتہائی فکر مندی والا معاملہ ہے کہ اس کو طبقات کی لڑائی بنایا گیا۔ اب دیکھیں جو آپ نے سوال اٹھایا کہ ریس کورس پارک میں آئے تھے وہ خلا کے ساتھ، ایک فیصلہ ہوتا ہے تو ظاہر بات ہے کمیونٹی کے فیصلے کے ساتھ جاتے ہیں، لیکن جب شیلنگ ہوئی، جب لڑائی جھگڑا ہوا، تو کچھ لوگ ان سے الگ ہو کر جا کے ریس کورس سامنے کھڑا تھا، سامنے موجود ہے، وہاں جا کر بیٹھ گئے ہوں گے، لیکن دیکھنا تو یہ ہے نا کہ آپ کے پاس اگر فوٹوز موجود ہیں، کیمرے موجود ہیں، سب کچھ موجود ہے، جن لوگوں نے پتھرو کیا ہے، جن لوگوں نے کاروائی کی ہے، پورے طبقے میں سے ان کو نکالنا چاہیے نا، اب احتجاج کرنا درست ہے، لیکن اس کو طبقات کی لڑائی بنایا گا، اور اس کے لیے ضرورت ہے غیر جانبدارانہ ایسے کمیشن کی جو تحقیق کرے کہ ذمہ داران کون ہے۔ اور یہاں میں پھر ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک خاص طبقے کو مجرم نہ بنایا جائے، دونوں طرف سے جو لوگ ہیں ان کی انکوائری کی جانی چاہیے، جو شر پسند دونوں جانب سے ہیں ان کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے، اور یہ کاروائی تبھی منصفانہ ہو سکتی ہے جب اس حوالے سے کوئی غیر جانبدارانہ کمیشن بنایا جائے، اور اس سے بڑھ کر ایک اور چیز وہ یہ ہو سکتی ہے کہ جن طبقات کی یہ بات کی جا رہی ہے اور یہ تاثر سامنے آ رہا ہے کہ طبقات کو لڑایا جا رہا ہے، وہ طبقات اپنے طور کے اوپر بھی خود احتسابی کریں، وہ وکیل جن کے بارے میں یہ چیز ڈیفائن ہو چکی ہے، وہ جو بڑے بڑے نعرے لگاتے تھے اور متھے رنگ دیں گے، ان کے خلاف کاروائی کی جائے، ان کے لائسنس جو ہے ان کو سسپینڈ کیا جائے، ان سے جواب طلبی کی جائے، اور وہ ڈاکٹر صاحبان جو وکیلوں کو پرووک کرتے رہے، جو ہیٹ سپیچ کرتے رہے، ان کے خلاف بھی کاروائی کی جائے، تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو سکے اور انصاف جو ہے اس کا ہونا
सबके सामने आ सके। फुटेज है वो भी बाहर आने जी, और सीसीटीवी फुटेज जो है वो डेफिनेटली सामने आनी चाहिए, और ये तभी मुमकिन हो सकेगा जब कोई गैर जानबदाराना कमीशन इस हवाले से कार्रवाई करेगा। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आशियाना की साबिक सुपरिटेंडेंट अफशा लतीफ की बात करेंगे, जिन्होंने आज अदालत के साथ रजू कर लिया है, जबकि इंक्वायरियां हो रही थी, फिर अफशा लतीफ को अदालत से रजू करने की क्या जरूरत पड़ी, ये बात करेंगे अफशा लतीफ के साथ। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, बात करेंगे अफशा लतीफ की, जो आशियाना की साबिक सुपरिटेंडेंट है। बड़े संगीन इल्जामात उनकी जानिब से कुछ दिन पहले मीडिया के ऊपर आए, और हुकूमत पंजाब की जानिब से ये यकीन दहानी करवाई गई थी कि इन तमाम तर वाकयात की, मामलात की, इल्जामात की तहकीकात की जाएगी, लेकिन इसके बावजूद अफशा लतीफ ने लाहौर हाईकोर्ट के साथ रजू कर लिया है, उन्होंने रिट पिटिशन फाइल की है। क्या कहना है उनका इस रिट पिटिशन के अंदर, जानते हैं अफशा लतीफ से। जी अफशा लतीफ, क्या मामला हुआ, क्या आप इंक्वायरी से मुतमिन नहीं थी जो लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया आपने? जी मैंने अपना मामला कोर्ट में लेके जाने की वजह ये था कि जो हकायक थे उनको छुपाया जा रहा था, और चार महीने से ये मरता पंजाब हुकूमत के सामने था। इन रिकॉर्ड ने उनको इसके ऊपर आगा कर रही थी, लेटर भी लिख रही थी, लेकिन इसके ऊपर कोई इंक्वायरी नहीं करवाई गई, और 29 सितम्बर के बाद भी इसके ऊपर कोई इंक्वायरी नहीं दिखाई गई गवर्नमेंट की तरफ से। तो इसलिए मुझे मैंने मामला अदालत में लेके गई ताकि तमाम हकायक अफशा, आपने जो पिटिशन फाइल की है, जो दरख्वास्त दी है आपने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, उसमें आपका मुद्दा क्या है, आपकी इस्तदा क्या है और मुतालबा क्या है? जी बिल्कुल, मेरा जो इसमें निकालता है कि मैं पहले दिन से अपना बयान दे रही हूँ कि हाँ यहाँ पे मुझे दबाव था विषय की शादियाँ करवाने के लिए, उनके लिए उनको मिसयूज करने के लिए, और जो हाइशी देनी थी बच्चे को, और इसके साथ जो मेरा ये पछाना जा रहा है इसके साथ इतने भी इस तरह के दावे हैं जहाँ बच्चों के साथ इस तरह से इस्तेमाल करने की कोशिश की जाती है, उनका शिकार किया जाता है, इन सब पर नजर डाली जाए। अफशा लतीफ, जबरी शादियों की भी आपने बात की थी, किस उम्र की बच्चियों की जबरी शादियां की जाती हैं, क्या वो बहुत ज्यादा माइनर होती हैं, बहुत छोटी होती हैं, या फिर उनकी एज बलूगत के करीब करीब होती है? मेरी जो दरख्वास्त है उसमें जो मैंने अपने डिपार्टमेंट में भी जो दरख्वास्त दी थी, इसमें मेरे पे दबाव था शादियां करवाने के लिए। मैंने ऐसी कोई शादी नहीं की थी, तो जब मेरे पे दबाव बहुत ज्यादा बढ़ गया था मैंने अपनी रिटर्न कंप्लेंट फॉरवर्ड कर दी थी। बहुत बहुत शुक्रिया अफशा लतीफ आपका। अल्लामा शफीक पसूरी हमारे साथ मौजूद हैं, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के रुकन भी हैं। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने माजी करीब के अंदर ही कुछ अपनी सिफारशात जो है वो हुकूमत पाकिस्तान को भिजवाई हैं, वो क्या सिफारशात हैं, बच्चियों की शादी की उम्र क्या है, जबरी शादी की क्या कोई गुंजाइश मौजूद है, और वो खातून, वो बच्ची जिसका कोई वारस ना हो, उसकी शादी से मुतल्लिक दीन के क्या है कामात हैं। पसूरी साहब प्लीज़ इस हवाले से कुछ हमें रहनुमाई फरमाएं। ऐसा मैं आपके सवालात का जवाब दूंगा, पहले मैं एक अर्ज करना चाहता हूँ, ये जो वाकया था आशियाना के हवाले से इंतहाई शर्मनाक सूरत हाल पेश हुई थी, और बहैसियत मुस्लिम, बहैसियत एक पाकिस्तानी के वाकयतन हकीकतन हमारा सर जो है शर्म से झुक जाता है कि पाकिस्तान के अंदर भी जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जो मशरक़ी रवायात के अमीन के हैसियत से एक माशरा है, उसके अंदर भी इस तरह के माहौल होते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इंतहाई दुख की बात है कि पाकिस्तान के किसी तबके की तरफ से, किसी पार्टी की तरफ से, किसी जमात की तरफ से इसको अहमियत नहीं दी गई। ये जो बीबी ने इतराज़ात किए थे या इल्ज़ामात आयद किए थे उनकी तरफ तवज्जो नहीं दी गई। मामला ये नहीं है कि छोटी उम्र या बड़ी उम्र, जबरन शादी करना इस्लाम के भी खिलाफ है, इंसानी हकूक के भी खिलाफ है, कानून के भी खिलाफ है। जो पसूर साहब ये सुनने में आया है कि जिसका कोई वली ना हो उसकी वली रियासत होती है, और बिल्कुल होती है, मैं यही अर्ज करता हूं, अगर वली की मर्जी मौजूद है तो फिर यहां पर स्टेटस क्या होगा? जो बच्चियां आशियाना के अंदर रहती हैं, जाहिर है वो कम सिन है, सोच समझ नहीं सकती, अपना भला बुरा उनको मालूम नहीं होता, तो यहां पर तो रियासत वली होगी। बिल्कुल रियासत वली होती है, लेकिन शादी तो हो ना। जिस तरह के हमारे सामने सूरत हाल आई थी या खबरें आई थी वो ये थी कि कहा जाता है जी वहीं रखा जाए और शादी कर ली जाए,
यानी वो शादी नहीं होती, वो हवस परस्ती के जो पैकर हैं उनकी हवस को पूरा करने की कोशिश की जाती है। बिल्कुल ये हकीकत है कि जिसका कोई वली, बगैर वली के निकाह नहीं होता, लेकिन जिसका कोई वली ना हो उसकी वली रियासत होती है, लेकिन शादी तो करें। और दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर एक कानून बना हुआ है, मसलन पहले 16 साल की उम्र थी बच्ची के लिए, अब 18 साल की सिफारिशात पेश कर दी गई हैं, तो क्या 16 और 18 साल की उम्र को मद्देनजर रख के ये शादी की जाती है? मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि अगर हुकूमत वली है, सरपरस्त है, तो क्या हुकूमत के जो जिम्मेदारान हैं उनके इलम में ये चीज़ थी? अगर थी तो फिर क्यों इसकी अमन मुखालफत की जाती है, क्यों कहा जा रहा है कि बीबी जो है वो झूठ बोल रही है? देखिए सूरत हालात ये है कि इसके ऊपर जितनी तवज्जो दी जानी चाहिए थी, जिस तरह तहकीकत होनी चाहिए वो नहीं हुई। पाकिस्तान के अंदर जो कानून है 16 साल का, उस हवाले से अब देखिए मेरी भी बच्चियां हैं, मैंने भी हाल ही में चंद दिन पहले आपके इलम में है कि मैंने अपनी एक बेटी की शादी की है, दूसरी मेरी बेटी है माशाल्लाह, मैंने उनको अपनी हैसियत के मुताबिक पढ़ाने की कोशिश की है। एक बेटी मेरी जो है उसने एमए किया, फाजल अरबी किया, दीनी रूम हासिल की, दूसरी जो बेटी है उसने इंग्लिश लिटरेचर के अंदर टॉप किया। अब मेरी कोशिश ये है कि मैं जितना मैं, और मैं नहीं सिर्फ, पाकिस्तान के माशरे का एक एक फर्द अपनी बच्चियों के लिए इतना हसास होता है उतना बेटों के लिए नहीं होता, तो कोशिश यही होती है कि उसको बेहतर से बेहतर जगह पर किया जाए। जहां तक बात है छोटी उम्र की शादियों के हवाले से, तो देखना ये चाहिए कि क्या वो वजूह है जिनकी बिना पर छोटी उम्र ही में शादियां कर ली जाती हैं, और इसको बुनियाद बना के हम दीनी हवाले से, किसी दीनी शख्सियत ने, किसी दीनी जमात ने, किसी तबके ने ये नहीं कहा कि आप बलूगत की उम्र तक ना पहुंचने दें, बचपन ही में शादियां कर दें। लेकिन मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, मसलन वनी का कानून है, या वटे सटे की शादी है, या कोई मुजरम होता है तो उसके बदले में अपना शादी, या ऐसा माहौल हमारे यहाँ है, शादी की रसूमात ऐसी हैं जिनको हमारा मीडिया भी हौसला अफजाई करता है, हमारा माशरा भी हौसला अफजाई करता है, इतना ज़्यादा पैसा लगता है शादी पर कि लोग अपनी बच्चियों को अपने ऊपर बोझ तसव्वुर करते हुए वो समझते हैं कि जितनी जल्दी हो सके हम इनको इनके घर में भेज दें। चुनाचे वो उम्र को भी नहीं देखते, वो ये भी नहीं देखते कि जो रिश्ता आया है उस रिश्ते की कदर क्या है, और वो रिश्ता जो है वो हमारी बच्चियों को सही तरह पर, जब तक इन वजूह को खत्म नहीं किया जाएगा उस वक्त तक। इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने बड़ी बेहतरीन सिफारिश पेश की है कि लोगों को एजुकेट किया जाए, कौम को एजुकेट किया जाए, निसाब के अंदर ये चीज शामिल की जाए कि अगरचे हमारे दीन तबका जो है उनके अंदर जवाब है कम से निशान, लेकिन इसके जो मुजमरात हैं, जो नुकसान हैं, उनकी तरफ लोगों की तवज्जो करवाई जाए और उन वजूहात को खत्म किया जाए जिन वजूहात की बिना पर ही होता है। लेकिन ये जो आशियाना का मामला है वो इनसे यकसर हटकर है। पहली बात तो ये कि वहां जो कुछ किया जाता है, अब बीबी ने इल्जाम लगाया एक वजीर के ऊपर, वजीर साहब कहते हैं कि मैं इसके अंदर शामिल नहीं हूं, वह पंजाब हुकूमत कहती है इसके अंदर शामिल, तो इसका मतलब यह कि जो कुछ वहां होता रहा वो हुकूमती इदारों के बाकायदा नज्म व नस्क के मुताबिक नहीं होता रहा। होना यही चाहिए कि जो बच्ची बलूगत की उम्र को पहुंचती है और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक वो अपनी तभी उम्र को पहुंचती है, कानूनी उम्र को पहुंचती है, तो फिर शादी की जाए, और उसका भी एक तरीकाकार होगा, और ये होगा कि जिसके साथ शादी की जाए वो अपने घर लेकर जाए और उसको उसी तरह रखे जिस तरह हमारे माशरे के अंदर बीवियों को रखा जाता है, उनके हकूक अदा किए जाते हैं। लेकिन ये क्या कि किसी हुकूमती अदारे ने इस चीज़ को कबूल ही नहीं किया कि इस तरह होता है और बच्चियों की शादी करके वही रखा जाए? अफशान लतीफ़ के इल्ज़ाम हैं उसके अंदर ये कहा गया है कि बच्चियों के रहने सहने के लिए नए कमरे बनाए जाएँ, नया ब्लॉक बनाया जाए, जबकि ये आशियाना के मंशूर के अंदर, उनके मैनिफेस्टो के अंदर ये लिखा हुआ है कि बच्चियां जब बलूगत की उम्र के अंदर पहुंचें तो या उन्हें कहीं नौकरी करवाई जाए या फिर उनकी शादी कर दी जाए। अब ये सूरत हाल है, इसको आप नेगेटिव भी ले सकते हैं, आप इसको पॉजिटिव भी ले सकते हैं। अब किस तरह इस बात का डिटर्मिन किया जाए, किस तरह तयन किया जाए कि इसके अंदर बदनीति शामिल है? अगर बच्चियां बुरे माहौल के अंदर रह रही हैं और वजीर मासूफ ने यह कह दिया है कि बच्चियों के लिए नए ब्लॉक्स बनवाए जाए, तो इसके अंदर हम कहां से हवस परस्ती को शामिल करेंगे? मेरे सवालात ये हैं कि बीबी ने जो इल्जाम लगाए हैं, अफशान लतीफ जो कहती हैं, उसकी सपोर्ट के अंदर कोई चीज नहीं देती, कोई उसके हवाले से सबूत नहीं देती। जब उनसे सबूत मांगे जाते हैं तो वो ये कहती हैं कि वक्त आने पर सबूत दूंगी। कानून और इस्लाम क्या इस बात की हमायत करता है कि आप लोगों के खिलाफ इल्जाम तराशी करते रहें और जब सबूत मांगे जाए तो यह कहा जाए वक्त आने पर देंगे? मैं आपकी बात को सेकंड कर रहा हूं। मैंने जो बात अर्ज की थी वो ये थी कि जितने इल्जाम हैं वो इंतहाई अफसोसनाक और इंतहाई तवज्जो तलब है। जितनी इन इल्ज़ामात पर तवज्जो दी जानी चाहिए थी और जितना इस मामले को हैंडल करना चाहिए था, जितनी नज़ाकत के साथ और जितनी हसासियत के साथ और जितनी जल्दी कर, उस तरफ तवज्जो नहीं दी गई,
मैं यही तो अर्ज कर रहा हूं कि बीबी ने जो इल्जामात लगाए हैं वो इल्जामात ऐसे हैं जिनकी वजह से हमारी कौम का सर शर्म से झुक गया है। एक पाकिस्तानी की हैसियत से इंतहाई अफसोसनाक है और बार बार ये कहने को दिल चाहता है कि कहाँ है सना खान तकदीस मशरक। लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा हूँ जिस तरह इसको हैंडल करना चाहिए था, जितनी जल्द इसकी तहकीकात की जानी चाहिए थी उतनी जल्द नहीं हुई। करनी चाहिए तहकीकात, अगर बीबी झूठी है तो इसको निशाना इबरत बनाना चाहिए ताकि किसी को आइंदा कोई झूठा इल्जाम लगाने की जरूरत ना हो। और अगर बीबी सच्ची है तो जो जिम्मेदार उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए। खाली साहब, जो मुल्जिमान है उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए और अगर इस बीबी के इल्जामात में कोई सदाकत नहीं है तो इसके खिलाफ कज़फ की कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन हुकूमत पंजाब की जानिब से शायद डिलेइंग टैक्टिक्स यूज़ किए जा रहे हैं। वो वजीर मौसूफ जिन पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं उन्होंने भी किसी अदालत के साथ रुजू नहीं किया, उन्होंने भी कहीं किसी इंक्वायरी कमीशन के रूबरू आकर ये स्टेटमेंट नहीं दिया कि मेरे खिलाफ लगने वाले इल्जामात झूठे हैं, इस बीबी के खिलाफ कार्रवाई की जाए। और अब नतीजा ये है कि ये खातून खुद हाईकोर्ट के अंदर चली गई हैं। आप क्या समझते हैं कि जो इन्वेस्टिगेशंस हुकूमत पंजाब कर रही है वो सही डायरेक्शन के अंदर हैं या इस बीबी का इस सूरतेहाल के अंदर हाईकोर्ट के अंदर जाना ही वाहिद रेमेडी थी? राय साहब देखिए, मैं आपकी बात को सेकंड करता हूं। आप देखिए कि एक इतना सेंसिटिव जिसे कहते हैं एलिगेशन लगाया गया सिटिंग मिनिस्टर के ऊपर, स्टेट तो मुझे लगता है कि स्टेट का वजूद है ही नहीं पंजाब में स्पेशली। आप देखें कि उस एलिगेशन पे अगर वजीर मासूफ ठीक थे तो मैं आपकी बात को इसलिए सेकंड कर रहा हूं, तो उनको चाहिए था कि इनके खिलाफ इंक्वायरी की जाती। अब आप देखें कि इतना अगर वो मोहतरमा गलत साबित हो जाती हैं तो उनकी वो देखें उनकी जॉब तो ऑलरेडी स्टेक पे लगी हुई है, उनके खिलाफ क्रिमिनल केस भी फाइल किया जाना चाहिए। मगर अगर उस खातून का हाईकोर्ट में आके इंसाफ मांगना, इस बात की गुंजाइश तो निकलती है ना कि उसकी साइड पे कि वो तमाम प्लेटफॉर्म पे जा रही है, तो अगर उस वो गलत होती तो वो इतना बात को आगे तक ना लेके जाती। इस वक्त जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है जिसको देखा जाए, अगर आप अपनी साइड से या मैं अपनी साइड से देखूं तो मुझे लगता है कि ये बड़ा सेंसिटिव बात थी। और जो अलामा साहब ने बात की कि सबसे शर्मिंदगी की बात ये है कि सोशल मीडिया हो या कोई भी साइड हो, उसने इस बात को इतनी हाइप नहीं दी जितनी देनी चाहिए थी। हम एक रोड में हुए वाक्य को तो हाइप दे देते हैं, गो कि मैं उस वाक्य को भी सेकंड नहीं कर रहा जो पिछले दिनों में हुआ, वो भी बड़ा एक भयानक वाक्य था। मगर आप देखा कि ये कौम एक साइड पे चल जाती है, पूरा सोशल मीडिया उसी पे अपने कमेंट्स कर रहा था, उसी को शेयर किया जा रहा था। मगर ये ज्यादा सेंसिटिव मैटर था जिसमें हमारे मुल्क की बच्चियों के बारे में एक उनकी सुपरिटेंडेंट ये एलिगेशन लगाती है सिटिंग मिनिस्टर के ऊपर कि ये हमें फोर्स कर रहे हैं। और अलामा साहब की बात ठीक है, शादी बुरी बात नहीं है, स्टेट उन्होंने बिल्कुल ब्रीफ किया कि मुल्क का और इस्लामी कानून क्या है, मगर बात यह कि अगर शादी करके उसको उसी जगह पर रखना है तो वाकई ये शादी नहीं है, ये तो जुल्म है ना। शाह लतीफ ने भी नहीं कही, उन्होंने सिर्फ इतना कहा है कि जी हमें कमरे बनवाने का हुक्म दिया गया और ये कहा कि इन बच्चियों को वहां पर रखा जाए। ये खातून ने भी जो अफशा लतीफ है उन्होंने भी कहीं नहीं कहा कि शादी के बाद भी उनको यहां पर रखा जाएगा, ये वो एम्बिग्युटी है। नहीं चले राय साहब, इस बात को अगर ये एम्बिग्युटी है तो हम इसकी तरफ नहीं जाते, मगर अदरवाइज देखें कि अगर स्टेट ने लड़कियों की शादी करनी है तो बिल्कुल उसके लिए फिर पूरा कानून बनाया जाए ना। अगर उन्होंने ये एलिगेशन लगाया कि वो अपनी मर्जी की शादियां करवाना चाहते हैं तो उसको उस पर इंक्वायरी करवानी चाहिए थी ना। मिनिस्टर साहब पे इतना बड़ा एलिगेशन था, और अगर स्टेट वली होती है तो फिर तो मिनिस्टर साहब ठीक हैं, अगर वो कह रहे हैं शादियां की जाएं तो फिर मिनिस्टर साहब ने इसकी प्रॉपर इंक्वायरी क्यों नहीं की? आज तक आके उन्होंने इस पे ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस तक करना गवारा नहीं किया। इसका मतलब है किसी चीज को तो छुपाया जा रहा है ना। उनका काम था कि फ्रंट फुट पे आते और अपना केस डिफेंड करते, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। और पसूरी साहब, कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि ये जो वाकया है ये हुकूमत पंजाब की अंदरूनी चपकलिश है। कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ वजीर ऐसे हैं जो वजीर आला बनने के ख्वाब देख रहे हैं और ये तमाम तर उसी सिलसिले की कड़ी है। कुछ इतलात हैं आपके पास? बाखबर साफी हैं आप? नहीं, ऐसी इतलात तो नहीं है, लेकिन ये बात जो है वो सोचने पर मजबूर जरूर करती है कि जितनी भी अब तक कार्रवाई हुई है, ये जितने भी इकदाम हुए हैं वो बीबी की तरफ से हुए हैं। बीबी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बीबी ने मुख्तलिफ चैनल्स के साथ रबता किया, बीबी ने दरख्वास्तें दी, वज़ीरे आज़म के नाम लिखी, चीफ़ जस्टिस के नाम लिखी, बीबी गई है हाई कोर्ट के अंदर, जबकि दूसरी तरफ से बिल्कुल खामोशी। और वो लोग जो इस वक्त इकतदार में है, आपके इलम में होगा कि जब पहले दिन बीबी ने की है और पुलिस वहाँ गई है तो उसके बाद वज़ीर कानून जो है उनसे भी सवाल किया, उन्होंने कहा हम तहकीकात कर रहे हैं लेकिन अभी तक कोई चीज़ सामने नहीं आई। बल्कि इतना बड़ा ये सानहा था जितना
इसको उठाना चाहिए था उतना ही कम होता, लेकिन उसके बाद हमारी बदकिस्मती कि आ गई डॉक्टरों और वकाला की लड़ाई, तो बिल्कुल दब के रह गया। आज बीबी गई है हाईकोर्ट के अंदर, तो फिर इसके ऊपर आपने बात की है। मैं ये कहता हूं कि जब तक इसको अंजाम तक ना पहुंचाया जाए, इस मामले को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। और अफशां लतीफ़ के इल्ज़ाम के हवाले से हुकूमत पंजाब और उस वज़ीर मासूफ की जानिब से मुकम्मल खामोशी है, और वो कहते हैं ना खामोशी नीम रजामंदी होती है। अब ये वज़ीर मासूफ ही बताएंगे ये रजामंदी है या फिर कोई प्लानिंग है। आने वाला कल जो है वो यकीनन इस हवाले से बहुत से चेहरों को बेनकाब करेगा, और अगर अफशां लतीफ़ अब लाहौर हाईकोर्ट के अंदर गई हैं तो मुझे उम्मीद वासिक है कि उनके पास यकीनन कुछ ना कुछ सबूत भी होंगे। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले। अगली कहानी का ताल्लुक चूनिया के साथ है। चूनिया वो इलाका है के हवाले से ये शोहरत, बल्कि अगर इसे हम ये कहा जाए कि इस हवाले से ये बदनामी बहुत ज़्यादा ज़ुबान ज़द आम है कि इस एरिया के अंदर मासूम बच्चों के साथ, कमसिन बच्चों के साथ ज़्यादती की जाती है। गुज़िश्ता दिनों एक गैंग पकड़ा गया था जो चूनिया के अंदर बच्चों से ज़्यादती के अंदर मुलव्वस था। अदालत ने इस केस को जल्द अज जल्द मुकर्रर किया समाअत के लिए। समाअत पूरी हुई और मुलज़िमान को सज़ाए मौत सुना दी गई। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नईम अख्तर के टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं किन शवाहिद की बुनियाद के ऊपर यह फैसला सुनाया गया, और क्या इस हवाले से कोई यह तो नहीं कहता कि फैसला जल्दबाजी में किया गया। जी नहीं अख्तर जी, बिल्कुल राइट सर। चुनिया में कमसिन बच्चों के साथ ज्यादती और कत्ल केस के मुल्जम सहेल का फैसला सुना दिया गया है। चुनिया में कमसिन बच्चों के साथ ज्यादती कत्ल केस के मुल्जम सहेल को अदालत ने तीन मरतबा सजाए मौत सुनाई है। कोटलाकपा जेल में इंसदादे दहशतगर्दी की खसूसी अदालत ने यह फैसला सुनाया है। चार कमसिन बच्चों के साथ ज्यादती और कत्ल करने वाले मुल्जम सहेल का 342 के तहत बयान भी कलबंद किया गया था। अदालत ने वकला के दलाल सुनने और गवाहों के बयान करने के बाद मुल्जम सहेल को चार बच्चों से ज्यादती करने के जुर्म में तीन मरतबा सजाए मौत की सजा का हुक्म सुनाया है। जी बहुत बहुत शुक्रिया नईम अख्तर। आप अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। अगली कहानी का ताल्लुक पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ है। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ कैसे खेला जा रहा है, किस तरह पोलियो के खतरों को मुतनाजा बनाया जा रहा है, इसकी मिसाल आपको आज की खबरों के साथ मिल जाएगी। पूरे पाकिस्तान के अंदर अभी तक की जो इतलात हैं वो चार इलाकों के अंदर पोलियो टीमों के ऊपर हमले किए गए हैं। इस्लाम इस हवाले से क्या कहता है, क्योंकि जो पोलियो खतरों की मुखालफत करते हैं उनका कहना यही है कि ये खतरे खिलाफ इस्लाम है। इस्लामी नजरिया काउंसिल एक ऐसा इदारा है जिसके अंदर तमाम मकातबे फिक्र के जय्यद उलमा सहाफी शामिल होते हैं। इस इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने इस हवाले से अपनी क्या सिफारिशात दी हैं, लोगों को क्या बताया है कि ये कतरे किस तरह गैर इस्लामी नहीं है, ये जान लेते हैं अलामा शफीक पसरूर से। जी पसरूर साहब, क्या इस्लामी नजरियाती काउंसिल की फाइंडिंग है इस सिलसिले में? गुज़श्ता इजलास के अंदर बाकायदा ये करारदाद की सूरत में बिल इत्तेफाक कहा गया था कि पोलियो कतरात पलाना खिलाफ इस्लाम नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के जो हिफ्जान सेहत के असूलों के ऐन मुताबिक है और बिल्कुल फ़ायदा मंद है। और यहाँ मैं एक बात अर्ज करना चाहता हूँ राय साहब कि पाकिस्तान की किसी मुसलमान दीनी जमात ने इसकी मुखालफत नहीं की। असल में सूरत हाल जो हमारे सामने आई वो ये है कि बैरूनी दुनिया से बहुत ज़्यादा फंड आता है पोलियो मुहिम के लिए, पोलियो के कतरात पिलाने के लिए, तो बाज़ लोग इसको मुस्तकिल अपना ज़रिया बनाना चाहते हैं कमाई का। वो लोग बाज़ लोगों से जो बेनाम हैं, जो गैर मारूफ हैं, उनसे फतवे ले लेते हैं और वो बकायदा मुहिम चलाते हैं ताकि ये पोलियो के ख़िलाफ़ जो मुहिम है ये ख़त्म ना हो, और जितना बड़ा सरमाया होता है उसमें फ़ायदा है। वरना जो वो लोग इंतहाई मुजरिम हैं, बहुत बड़े मुजरिम हैं कौम के, जो पोलियो की मुहिम की मुखालफत करते हैं। और ये जो बात की जाती है कि इन कतरों के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें शामिल हैं जो जिनकी ममानत है, उस हवाले से दीन क्या कहता है? कोई बात नहीं है, बाकायदा तहकीकात करवाई गई हैं हमारे दीनी इदारों की तरफ से, तहकीकात करवाई गई हैं, कीमियाई तजिए करवाए गए, कोई ऐसी चीज़ में शामिल नहीं है, किसी तरह भी ये नुकसानदेह नहीं है ना खिलाफ़ शरा है। और ये जो कहा जाता है कि ये कतरे जो है वो नस्लबंदी कर देते हैं, आपकी आइंदा नस्लें जो है वो मफलूज पैदा होती हैं, इस हवाले से कोई सदाकत, क्योंकि इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने तो इसकी पूरी कीमियाई तजिया करवाया है? देखिए ऐसी तो सूरत हाल नहीं है, बल्कि इसका उलट है कि जिन इलाकों में कतरे पड़ाए गए वहाँ ज़्यादा बच्चे पैदा होते हैं। ये तो बिल्कुल खिलाफ वाकया बात है। असल में बात ही वही है कि वो लोग जो इससे कमाई, इसको कमाई का जरिया बनाए हुए हैं, वो चाहते हैं कि ये महकमा बाकी रहे, बाहर से पैसे आते रहे, हम खाते रहे, हम इस हवाले से पैसे कमाते रहें। ये है उन लोगों का
नज़रिया जो इस कतरों की मुखालफत करते हैं। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, अपने मेज़बान राह हसनैन को इजाज़त दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।